नमस्कार साथियों। आज मैं आपको जो त्रिदोष होते हैं वात पित्त और कफ, उसके बारे में बहुत ही सटीक जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाइए, क्योंकि आने वाले समय में बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आने वाला हूँ, जिससे आप वंचित न रह जाएं। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। साथियों, वात दोष का मतलब होता है वायु दोष, गैस, एसिडिटी, हड्डियों में दर्द, घुटनों में दर्द, ये सब वात रोग के लक्षण हैं। वात हमारे शरीर का सारा मूवमेंट वात से होता है। वात का हमारे शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। वात की मुख्य जगह पेट, छोटी बड़ी आंत और हड्डियां होती है। वात रोगी को लक्षण होते हैं, दुबला पतला होता है, शरीर में रूखापन रहता है, भारी आवाज़ होती है, क्रोध जल्दी आता है, नींद नहीं आती है, जल्दी जल्दी निर्णय लेने लग जाता है। ये सब वात रोगी के लक्षण हैं। दोस्तों, वात रोग अगर बढ़ जाए तो काफ़ी दिक्कतें हो सकती है। तो मैं आपको बताता हूँ कि वात रोग, पित्त रोग और कफ रोग की पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। तो दोस्तों, जब वात रोग होता है तो शरीर में गैस, एसिडिटी, हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, उठने बैठने में दिक्कत, ये सब वात रोग के लक्षण होते हैं। वात रोग होता है तो जिंदगी दुर्लभ हो जाती है, क्योंकि सारा मोमेंट ही खत्म हो जाता है। जब घुटने काम नहीं करेंगे तो आपका मोमेंट कैसे होगा। तो दोस्तों, वात रोग के लिए आज जो उपाय बताने वाला हूँ बहुत ही सस्ते हैं लेकिन बहुत ही कारगर हैं। आप एलोवेरा जूस शुरू कीजिए सवेरे शाम। इससे आपके सारे वात रोग दूर होंगे, गैस एसिडिटी खत्म होगी, स्किन पे भी ग्लो आएगा, आर्थराइटिस की प्रॉब्लम भी खत्म होगी, हड्डियों की प्रॉब्लम भी खत्म होगी। इसके अलावा गिलोय को भी आप किसी न किसी रूप में लीजिए, चाहे जूस के रूप में या टेबलेट के रूप में। गिलोय भी हर तरह से रामबाण है। तो गिलोय आपको वात रोग से बचाएगी और सैकड़ों दूसरी बीमारी से बचाएगी। इसलिए गिलोय और एलोवेरा जूस, इन दोनों को आप शामिल कीजिए और फिर देखिए चमत्कार। बाकी की चीज़ें बंद कर दीजिए। और इसके अलावा आप मोमेंट बराबर रखने के लिए मैं आपको जो प्राणायाम बताने वाला हूँ, ये आपके वात, पित्त और कफ तीनों के लिए रामबाण हैं। ये प्राणायाम आप शामिल कीजिए 5-5 मिनट से और फिर देखिए चमत्कार। दोस्तों, पहला प्राणायाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम, दूसरा है कपालभाति प्राणायाम, तीसरा भस्त्रिका प्राणायाम और चौथा है भ्रामरी प्राणायाम। ये प्राणायाम कीजिए आप, आपके वात रोग की प्रॉब्लम सारी खत्म होगी। आपकी हड्डियों में जो भी कार्टिलेज घिस गए हैं, मूवमेंट नहीं है, ग्रीस खत्म हो गया है, या आपको गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम है, सारी इससे दूर होगी। ये बहुत ही चमत्कारिक है। पित्त दोष जो भोजन पचाने का काम करता है, जो जल और अग्नि से बनता है, जैसे वायु दोष आकाश प्लस वायु से बनता है, इसी तरह पित्त जल प्लस अग्नि से बनता है। जो ऊर्जा शरीर में ऊर्जा उत्पन्न करता है, गर्मी उत्पन्न करता है, हार्मोन को नियंत्रित करता है। पित्त दोष की वजह से भोजन सही से नहीं पचता, कब्ज रहती है, गैस एसिडिटी बनती है। पित्त दोष जब होता है तो कोई लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे जल्दी बाल सफ़ेद हो जाना, बीपी बढ़ जाना, आंखें लाल हो जाना, गुस्सा जल्दी आ जाना, नेगेटिव विचार ज़्यादा आना, ये सब पित्त दोष के लक्षण हैं। दोस्तों, पित्त दोष से बीपी भी हाई हो जाता है। जब पित्त दोष से बीपी हाई होता है तो आप इसको लौकी का जूस पिलाइए, क्योंकि जैसे लौकी का जूस पिलाएंगे तो पित्त दोष शांत हो जाएगा, तो बीपी भी नॉर्मल हो जाएगा। इसके अलावा पित्त दोष होने से गैस एसिडिटी भी बनती है, तो उसके लिए आपको
गैस के लिए तो अजवाइन, थोड़ी सी एक चुटकी अजवाइन और उसमें आधा नींबू का रस, उसको आप हाँकिए, मुँह में चबाइए, ऊपर से घोट लोगों पानी पी लीजिए, आपको गैस में बहुत जल्दी राहत मिलेगी। इसके अलावा एसिडिटी के लिए आप लाइए छोटी काली हरड़ पंसारी के यहाँ से और उसका चूर्ण बना लीजिए और उसको आप नित्य शाम को भोजन करने के आधा घंटे बाद आधा चम्मच लीजिए और पानी पी लीजिए ऊपर से। आपको गैस एसिडिटी दोनों में ही, इन दोनों चीज़ों से बहुत जल्दी आराम मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों पित्त जो बढ़ जाता है तो खट्टी चीज़ें, तली चीज़ें ये बंद कीजिए और गर्म पेय पदार्थ भी थोड़ा कम कीजिए, ठंडी चीज़ें ज़्यादा लीजिए। और इसके अलावा साथ ही पित्त दोष के लिए भी आप प्राणायाम तो कीजिए। इसके लिए तीनों प्राणायाम आप कीजिए, कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम। ये तीनों ही रामबाण हैं, ये तीनों ही वात, पित्त और कफ तीनों को बैलेंस करते हैं। तो आप इनको अपनी लाइफस्टाइल में शामिल कीजिए और फिर चमत्कार देखिए। कफ भी त्रिदोष में से एक है। कफ बनता है पृथ्वी प्लस जल से। ये तीनों में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि वात पित्त दोनों को नियंत्रित करता है। कफ दोष होने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। कफ का स्थान होता है छाती, पेट, गर्दन, सिर। कफ रोगी को ध्यान रखना चाहिए कि ठंडी चीज़ें से परहेज रखें, ठंडा पानी न पिए, ठंडी चीज़ें न खाए पिए, दूध भी न पिए। अगर दूध पीना है तो उसमें हल्दी डाल करके पिए, तो उससे कफ दोष भी दूर होगा और आपको दूध का जो गुण है उसके सारे गुण भी मिलेंगे। तो दोस्तों ये सब उपाय कीजिए। और कफ दोष के लिए भी आपको प्राणायाम तो करना ही है। तीनों प्राणायाम आप कीजिए, भस्त्रिका, अनुलोम विलोम और कपालभाति। इससे आपको त्रिदोष नाशक, ये तीनों त्रिदोष नाशक है, इसलिए 5-5 मिनट इन प्राणायाम को अपने लाइफस्टाइल में शामिल कीजिए और वात, पित्त और कफ के दोषों से छुटकारा पाइए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ, इस पर आप फॉलो भी कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसके लिए कमेंट भी दीजिए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।